يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله، صدق الله العظيم. محترم ناظرین و سامعین، اللہ عز و جل کا بے انتہا شکر، کرم، انعام اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مذہب اسلام جیسا جامع اور مکمل دین عطا فرمایا جس کے لوز اور اصول اور قوانین فطرت اور نیچر پر مبنی. شریعت نے اور اسلام نے کوئی قانون ایسا نہیں بنایا ہے، اپنے ماننے والوں کو کوئی ایسا اصول نہیں دیا ہے جو نیچر اور فطرت کو دبا کر دیا، اس کے نیچر اور فطرت کی رعایت کی. چنانچہ بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، یہ انسان کا ایک نیچرلی اور فطری تقاضا ہے. تو شریعت کہتی ہے کلوا واشربوا ولا تسرفوا، کھاؤ پیو لیمٹ میں، اعتدال کے ساتھ. تو شریعت نے اس کو بینڈ نہیں کیا، اس پر لگام نہیں لگائی، اس کی اجازت دی ہے. اسی طرح کھانے پینے کی نیچرلی ضرورت کے بعد انسان کے تیسرے نمبر کی ضرورت اس کی خواہشات اور شہوات اور سیکشول ڈیزائرز کی تکمیل ہے. یہ اس کی خواہشات کی تکمیل، یہ اس کا ایک نیچرلی تقاضا ہے. لیکن آج کل کے معاشرے میں دیکھا جا رہا ہے کہ شادی کو بہت ڈیلے کیا جا رہا ہے، بہت لمبا کیا جا رہا ہے. لڑکا اور لڑکی بالغ ہو رہے ہیں 10 سال میں، 15 سال میں بچہ اور بچی بالغ ہو رہے ہیں، اور نکاح ہو رہے ہیں 25, 30 اور 35 سال کی عمر تک اس کو کھینچ کر اس وقت نکاح کیا جا رہا ہے، اور اس وقت رشتے کو تلاش کیا جا رہا ہے. اور جو شریف بچے ہوتے ہیں، جن کی طبیعت میں سلامتی ہوتی ہے، جو شریعت کو سمجھتے ہیں اور گناہ سے بچنا چاہتے ہیں، وہ اپنے والدین سے ریکویسٹ بھی کرتے ہیں، درخواست بھی کرتے ہیں، اشارے بھی دیتے ہیں کہ ابو اب آپ کا بچہ جوان ہو گیا، لیکن والدین اس کو بے شرمی پر معمول کرتے ہیں کہ تجھے شرم نہیں آتی ہے اس طرح کی باتیں بولتا ہے اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اس کو بے شرمی پر معمول کیا جاتا ہے. حالانکہ بعض والدین تو بس خام خواہ کے عذر کھڑے کر دیتے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ اپنے پیر پر کھڑے ہو جائے. بھائی آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ وہ لنگڑا ہے کہ اپنے پیر پر کھڑا ہو جائے؟ اللہ تعالیٰ کی شان رزاقیت پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. یہ مسئلہ اپنی جگہ پر ہے، ضرور یہ مسئلہ اپنی جگہ پر ہے کہ شادی کرنے کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ لڑکا، وہ شوہر اپنی بیوی کے نان و نفقہ یعنی خرچہ دینے کی طاقت رکھتا ہو، یا اس کی طرف سے کوئی اور، مثلا اس کے والد صاحب ہیں، وہ اس بچے کا خرچہ اٹھانے کی طاقت رکھتے ہو، نان و نفقہ خرچہ دینے کی قدرت ہو اور جوڑ برابر کا مل جائے. یہ دو بنیادی شرطیں ہیں. لیکن آج کل یہ دیکھا جا رہا ہے ان دونوں شرطوں کے پائے جانے کے باوجود حل میں مزید اور بڑا اپنی سوچ اتنی بڑی بنا لی ہے کہ مجھے حور پری مل جائے، جبرائیل علیہ السلام کی نسل سے کوئی مل جائے، اس طرح کے رشتے تلاش کر رہے ہیں اور اسی میں جوانیاں ضائع ہو رہی ہیں، برباد ہو رہی ہیں. اور اس شادی کو بلا وجہ ڈیلے کرنے اور تاخیر کا ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ بچوں کی جو جوانی کی قوت ہے وہ آہستہ آہستہ زوال پذیر ہوتی ہے، ڈھلتے چلی جاتی ہے. سمجھ میں آنے والی بات ہے. مثال کے طور پر انسان میں قدرت نے اور فطرت نے چلنے کی شمتا رکھی ہے. انسان چلتا ہے، واکنگ کرتا ہے. اگر وہ چلنا چھوڑ دے، بالکل چلنا چھوڑ دے، ظاہر ہے کہ اس قوت میں کمی آ جائے گی. پھر ایک وقت وہ آئے گا کہ اس کے لیے چلنا مشکل ہو جائے گا. تو اسی طرح اپنی اس قدرت کی عطا کردہ صلاحیت کو وقت پر استعمال کرنے کا اس کو موقع نہیں ملے گا، تو وہ صلاحیت بھی دھیرے دھیرے جو ہے مدھم پڑ جائے گی، کمزور پڑ جائے گی. تو شادی کی تاخیر کا ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے. تو یہ سوچنا کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے، اور بولتے ہیں وہ ابھی پڑھ رہی ہے، وہ ابھی ڈاکٹر بن رہی ہے، وہ ڈاکٹر بن رہا ہے، دونوں کو علاج نہیں کرنا ایک دوسرے کا، یہ شادی کا مسئلہ ہے. بھائی جہاں تک پڑھنے کی بات ہے تو شادی کے بعد بھی پڑھا جا سکتا ہے، اور دوسرے مسائل ہیں تو یہ بھی کیا جا سکتا ہے
कि भाई निकाह हो जाए, हो सकता है कोई मजबूरी है, कोई सख्त जरूरत है तो रुख्सती में ताखीर हो जाए। ये जो बातचीत शुरू हो जाती है मंगनी के बाद, उस बात के जवाज, उसके जायज हो जाने के लिए आसान शक्ल यह है कि निकाह कर दिया जाए। तो बहरहाल इस तरह के खामखा के उज्र करते हैं, बच्चों की शादी को लेट करते हैं। याद रखना चाहिए ये मोबाइल का दौर है, इंटरनेट का दौर है, बेहयाई का दौर है। अगर हमारी नस्लें, अगर हमारे बच्चे शादी को डिले करने की वजह से, ताखीर की वजह से, हलाल मसरफ वक्त पर न मिलने की वजह से हराम में फंस गए, मोबाइल और इंटरनेट के माध्यम से गुनाह के दलदल में चले गए, हराम में चले गए, जिनाकारी में मुब्तला हो गए, तो हदीस पाक से साबित है कि वो माँ बाप बराबर के गुनहगार होंगे। जिन्होंने सही वक्त पर अपनी औलाद को हलाल मसरफ नहीं दिया, उनका निकाह नहीं कराया, सही चीज जब नहीं मिलेगी। जाहिर है आदमी चोरी पर कब मजबूर होगा? चोरी उस वक्त करता है जब उसको हलाल नहीं मिलता। जिसको हलाल खूब मिल जाए उसको चोरी करने की क्या जरूरत है? इसी तरह जिसको हलाल शहवत की तकमील का जरिया निकाह मिल जाए, बीवी मिल जाए, वो फिर हराम की तरफ क्यों मुंह मारे? इससे माँ बाप के लिए बहुत बड़ा लम्हे फिक्रिया है। ये बहुत नाजुक दौर है, ये पहले जैसा मामूली दौर नहीं। पहले शादियां कितनी आसानी से हो जाती, अब शादियां यानी एक बहुत बड़ा पहाड़ खड़ा कर दिया जाता है कि उससे पहले तो वो हो ही नहीं सकती। अपनी सोच को इस्लाम ने कुफू का बराबरी का एतबार किया है और ये बताया है कि सबसे बुनियादी बात फब फर बिदाती दीन, दीनदारी को बुनियाद बनाओ। आज हम दीनदारी को बुनियाद नहीं बना रहे। अच्छे अच्छे लोग बस बोला कुछ जा रहा है और सोचा कुछ और जा रहा है कि मालदार चाहिए, फुला चाहिए, अच्छे नसब खानदान वाला चाहिए। ये सब चीजें मायूब नहीं है, ये भी मतलूब है, लेकिन उन चीजों में अपने से भी ऊंचा देखा जा रहा है कि और मालदार मिल जाए, और मालदार मिल जाए, और हूर परी मिल जाए, तो उसमें फिर वक्त गुजरता चला जाता है। वो सामने वाले भी देखते हैं कि ये तो हमारे लेवल से कम का है, तो फिर वो रिश्ता हो ही नहीं पाता। हम जब अपने बराबर वालों को देखेंगे, कफात और कुफू और हमसरी और बराबरी को देखेंगे तो निकाह होगा। ऊपर वाला देखेंगे कि हमें और ज्यादा हमसे ऊंचा मिल जाए, और ज्यादा हमसे मालदार मिल जाए, तो वो हमको वो भी चेक करेंगे। वो जब ये महसूस करते हैं कि ये हमसे कम है तो वो रिश्ता हो नहीं पाता है और फिर हम रोते हैं कि रिश्ता नहीं हो रहा है। तो अपनी सोच को इस एतबार से सादा बनाने की जरूरत है। बहुत ज्यादा उमंगे, बहुत ज्यादा उम्मीदें, बहुत ज्यादा शेख चिल्ली के ख्वाब जब देख लिए जाते हैं तो फिर ये तमाम मसाइल जन्म लेते हैं। और बहुत सारे माँ बाप अच्छे अच्छे रिश्ते आते रहते हैं, उन रिश्तों को ऐसे ही रिजेक्ट कर देते, कोई वजह नहीं, बिना जरूरत के रिश्तों को रिजेक्ट कर दिया जाता है। मामूली मामूली बात पर रिश्तों को रिजेक्ट कर दिया जाता है। ये बड़ी अजीब सी बात कि भाई उसका रंग सांवला है, उसकी एक उंगली ज्यादा है, उसके बाल ऐसे हैं, फुला ऐसा है, ये लड़का ये लड़की जो है लड़के से थोड़ी ज्यादा लंबी लगती है, इसकी हाइट ऐसी है, पता नहीं किन किन बुनियादों पर रिश्ता जो है वो रद्द कर दिया जाता है, जिसकी वजह से हमारे बच्चे गुनाह का शिकार हो रहे हैं। जहनी टेंशन, डिप्रेशन, इन तमाम चीजों का हमारी नौजवान नस्लें शिकार हो रही है। नौजवान बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद हमने ऐसी देखी है जो अपने वालिद साहब से, बतौर खास अब्बू से, वालिद से नजर मिलाकर बैठते नहीं। बस वो चाहते अब्बा इधर है तो मैं दूसरे कमरे में चले जाऊं। ये मोहब्बतें क्यों नहीं, वो अंदर से जो है वो घुल रहे हैं कि हमारी जरूरत को हमारे वालिद साहब महसूस नहीं कर रहे हैं। वो इस बर्ताव से, इस जुबान हाल से वालिद साहब को कुछ पैगाम देना चाह रहे हैं कि वालिद साहब आप समझिए बच्चा जवान हो चुका है आपका, लेकिन इस साइलेंट पैगाम को, मैसेज को वो वालिद साहब महसूस नहीं कर रहे हैं। बस पांव पे खड़ा हो जाए, पांव पे खड़ा हो जाए, इसी फिक्र में लगे हुए। ये बात अपनी जगह पर है। हदीस शरीफ में तो ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के इरशादे गिरामी में तो ये बात मिलती है कि वालिदैन की जिम्मेदारियों में से कि जैसे ही बालिग हो बस उसका निकाह करा दे, बालिग होते ही निकाह करा दे। लेकिन ये बात भी जरूरी है कि बच्चों को मैच्योर होना, संजीदा होना जरूरी है। अब इस सिलसिले में हम क्या करते हैं कि बस एक लंबे वक्फे के बाद 17, 18, 20 के बाद अब उसको मैच्योर बनाना शुरू करते हैं। तो भाई मैच्योरिटी और संजीदगी पहले ही से उसमें लाना शुरू कर दें,
लड़की है तो उम्र खानादारी, पकाना, ये सब चीजें, इन सब चीजों के सिखाने की जिम्मेदारी पहले ही शुरू कर दें। जब एंड टाइम आ जाता है, शादी की उम्र हो जाती है, उसके बाद जब ये सब चीजें शुरू की जाएगी तो सही वक्त पर वो चीजें कंट्रोल में नहीं आ पाएगी और शादी में ताखीर होगी, उम्र निकल जाए, तो इसका ख्याल रखना जरूरी है। और एक तो लड़का, ये रिश्ते में लड़का लड़की मैच्योर हो, शादी की हकीकत को समझते हो, लड़का खर्चा देने का पर कादिर हो, या लड़के की तरफ से उसके वाली साहब दे सकते हो, और उसी तरह जो है बराबरी का रिश्ता हो, ये बातें पाई जाए तो जल्दी से निकाह करना चाहिए। और बड़ी सोच में डिले और ताखीर नहीं करनी चाहिए। वालिदैन को इस जिम्मेदारी को समझने की जरूरत है। ये अगर बराबरी का रिश्ता नहीं मिल पा रहा है, या बच्चा बिल्कुल इस काबिल नहीं है कि वो खर्चा उठा सकेगा, वाली साहब भी उसका खर्चा उठाने के लिए तैयार नहीं है, या उनकी कैपेसिटी नहीं है, तो फिर ऐसी सूरत में इंतजार किया जाए, बच्चा कमाने के लायक हो जाए, बीवी को खर्चा देने के लायक हो जाए, उस सूरत में तो ताखीर समझ में आती है। लेकिन आजकल ऐसा है नहीं, बस जरूरत के बकदर तो अल्लाह ने बहुत दिया है, लेकिन ख्वाहिशात के बकदर के नहीं है, चोचले पूरे करने के लिए नहीं है, तो उसलिए वो समझते कि नहीं अभी और पांव पे खड़ा हो जाए और मजबूत हो जाए और उम्रें निकालते रहते हैं, तो ये मुनासिब नहीं। हाँ, अगर किसी का ऐसा उजर है कि वो खर्चा देने पर बिल्कुल कादिर नहीं, इस वजह से अगर रुका हुआ है, और दूसरी तरफ उसके शहवानी जज्बात है, उस पर भी कंट्रोल करना है, तो शरीयत ने उसका भी हल बताया है, फअलैहि बिस्सौम फइन्नहु लहू विजा, कि ऐसे शख्स पर लाजिम है कि वो कसरत के साथ नफिल रोजे रखने का एहतमाम करें। ये रोजे कासीरे शहवत है, ये उसकी शहवत को तोड़ेंगे, तो वो शख्स कसरत के साथ रोजे रखें। लेकिन ऐसी तादाद बहुत कम है, जनरली और उमूमी वो लोग हैं जो कैपेबल हैं, अल्लाह ने माल दिया है, 10 घर में 6 लोग खा रहे हैं, 7 लोग खा रहे हैं, अगर एक बहू और आ जाएगी तो क्या वो नहीं खा पाएगी? बात यह है कि अल्लाह की शान रज़ाकियत पर मेरा ईमान कमजोर है। इन यकूनु फुकरा युग्नीहिमुल्लाहु मिन फज़ली, अगर तुम फकीर होंगे अल्लाह ताला अपने फजल से मालदार कर देंगे। अल्लाह ताला हमें उसकी शान रज़ाकियत पर ईमान और यकीन नसीब फरमाए और माशरे को साने बनाए। जिनाकारी आम होते जा रही है, वजह उसकी यही है कि निकाह को बहुत मुश्किल बना दिया गया, वक्त पर निकाह नहीं हुआ, वक्त पर हलाल नहीं मिला, नस्ले हराम के दहाने पर जा रही है। अल्लाह ताला वालिदैन को, जिम्मेदारान को सही शुरूर भी नसीब फरमाए और इस अहम तरीन जिम्मेदारी को सही वक्त पर सही तरीके से शरीयत और सुन्नत के मुताबिक अदा करने की तौफीक इनायत फरमाए। हराम से अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।